नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube चैनल ईगल आयुर्वेद पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत लोग हिचकी से परेशान रहते हैं। इस स्थिति में आपको मैं हिचकी हेतु अचूक औषधि बताने वाला हूं। वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, यदि हिचकी नहीं रुक रही है तो 1 कप पानी में 2 इलायची तथा 2 लौंग डालकर चाय की तरह उबालें तथा छानकर रोगी को पिला दें। इस प्रयोग को आप दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं। इससे आपको बेहद लाभ मिलेगा। दोस्तों, वीडियो पर बताई गई जानकारी आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें।